डस्का से आई ये गाड़ी, अभी क्लियर हो गई है और क्लियर होने के बाद फाइनली ट्राई ली है गाड़ी की। माशाल्लाह गाड़ी इस वक्त ओके है। गाड़ी की ड्राइव जैसे 0 मीटर गाड़ी की होती है सेम इसी तरह हो गई है। गाड़ी की एक्सल की आवाज आ रही थी कटाई में, वो भी माशाल्लाह क्लियर हो गई है। गाड़ी की जनरल ट्यूनिंग होने वाली थी, गाड़ी के रेडिएटर का जो ये होता है पाइप वाली जगह, ये प्लास्टिक की, ये अक्सर कूलेंट ना यूज करने की वजह से खराब हो जाती है, जिसकी वजह से गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम्स क्रिएट होना शुरू हो जाते हैं। अभी वो भी क्लियर हो गई है, वो भी नया डाल दिया और कूलेंट भी डाल दिया ताकि ये गाड़ी दोबारा ओवर हीटिंग में ना आए, गाड़ी की कूलेंट खराब ना हो, गाड़ी का टेम्परेचर ज्यादा हाई ना हो। गाड़ी की कूलेंट अच्छी होगी, गाड़ी का टेम्परेचर जब नॉर्मल होगा। जब गाड़ी का टेम्परेचर ज्यादा होगा तो गाड़ी की कूलिंग अच्छी नहीं होगी। तो लिहाजा अभी सारे काम करने के बाद गाड़ी के अंदर जो है वो कूलेंट इस्तेमाल किया है। अभी माशाल्लाह गाड़ी की ट्रायल लेके आए तो गाड़ी बिल्कुल ओके हो गई है और ऐसा जैसे 0 मीटर गाड़ी की ट्रायल लेते हैं। अल शरीफ ऑटो केयर EFI इलेक्शन एंड कार्स।